तुम एक ऐसी स्त्री बनना कि श्रृंगार तो करना पर संघर्ष से ना डरना। तुम्हें गिराने वाले बहुत मिलेंगे पर तुम खुद को खुद ही उठाने की हिम्मत रखना। हाथों में तुम्हारे किसी का दिया फूल हो ना हो, मगर खुद के कमाए पैसे जरूर रखना। इस दिखावे की दुनिया में अपने मन में ज्ञान का भंडार रखना। दिल में दया जरूर रखना पर छल कपट की समझ भी रखना। किसी की सजावट नहीं, खुद का अस्तित्व बनना। और ये दुनिया याद नहीं रखेगी कि तुम कितनी कीमती हो, मगर तुम याद रखना कि तुम भी किसी की बहन, किसी की बेटी हो। और ऐसे ही अपने चेहरे पे आत्मविश्वास बनाए रखना। तुम एक ऐसी स्त्री बनना।